नेचर ने हमें बहुत से गिफ्ट दिए हैं और उन्हीं गिफ्ट में से एक गिफ्ट है लैंगसेया वाटरफॉल, जो कि मेघालय स्टेट के टाउन चेरापूंजी से 18 किलोमीटर दूर है। यहाँ पे आने के लिए आपको बहुत ही अमेजिंग से रास्तों से होकर के आना पड़ता है और इन रास्तों पे सफर करते हुए आपको औसम सी फीलिंग आएगी और दिल को सुकून मिलेगा। यहाँ पहुँचने से पहले 500 मीटर तक का रोड कच्चा है, जो कि आपको एडवेंचर की याद दिलाएगा। 30 रुपए की टिकट लेने के बाद आप ये सुंदर सा नजारा देख सकते हो। तो आप जब भी मेघालय आते हो इस जगह पे पक्का विजिट कीजिए। और हाँ, एक और जगह पे विजिट कीजिए, वो है मेरा चैनल, जिसे सब्सक्राइब करके आप इसी तरह की और भी वीडियोस देख सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए एंजॉय कीजिए।